हेलो गाइस, इतनी गर्मी में फाइनली लैंडफॉल का वेटर आया। फिर मैं मम्मा पापा के साथ सत्तू ड्राइव पे चला गया। बस सॉफ्ट विंडी, मुझे बहुत मजा आया। मुझे मम्मा पापा के साथ ड्राइव पे जाना बहुत पसंद है। आई लव लैंडफॉल और मुझे नहाने में बहुत मजा आ रहा है। खाना was so yum और कोका तो बहुत मजा आया। Now it's dance time. Okay friends, see you tomorrow. Bye.